अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बना रही हूँ चिकन ओपन रोल। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और एकदम जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। अगर आपको बहुत ही कम टाइम में अच्छी रेसिपी बनाना हो तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अब देखेंगे इसे बनाने का तरीका। 250 ग्राम चिकन का कीमा, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस, सॉल्ट टू टेस्ट, 1 टीस्पून चाट मसाला, थोड़ा सा मैदे के आटे का बैटर और समोसे की शीट। अब चिकन में सारे मसाले ऐड कर देंगे। अब सारे मसाले ऐड करने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। चिकन में मसाले अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने के बाद अब समोसे की एक शीट लेंगे और इसके ऊपर की तरफ थोड़ा सा चिकन का मिक्सचर रखेंगे इस तरह से, और इसे रोल करते जाएंगे। और यहाँ पर एंड में थोड़ा सा मैदे के आटे का बैटर लगाएंगे और इसे रोल करके कवर कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से रोल स्टफ़ कर लेंगे और अब इसे फ्राई कर लेंगे। अब एक पैन में तेल गरम कर लेंगे और जब तेल गरम हो जाएगा तो फ्लेम स्लो कर लेंगे। स्लो फ्लेम पे कुकिंग करेंगे क्योंकि चिकन कच्चा है और स्लो कुकिंग करने पे ही अंदर तक अच्छी तरीके से पक जाएगा। अब 3 से 4 मिनट हो गए तो इसे टर्न करके एक बार देख लेंगे। अभी एक साइड से हो गए तो दूसरे साइड भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। अब 4 से 5 मिनट एक पकाने के बाद इसे दूसरी साइड कम टाइम लगेगा पकने के लिए, तो 2 से 3 मिनट हो गए अभी, तो इसे फिर टर्न करके देख लेंगे। और अब ये दूसरे साइड भी हो गया है तो इसे डिश आउट कर लेंगे और इसी तरीके से सारे रोल्स फ्राई कर लेंगे। अब रोल्स बन के रेडी हो गए बहुत ही कम टाइम में। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।